हेलो मिस्टर विशंभर, प्लीज़ पिकअप द कॉल। विशंभर जी, कोई आपसे अर्जेंट बात करना चाहते हैं। कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है विशंभर जी। आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। कोई आपसे बेहद ज़रूरी बात करना चाहते हैं। प्लीज़ विशंभर, आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया उस काम को छोड़कर एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहता है। प्लीज़ विशंभर, प्लीज़ पिकअप द कॉल। जल्दी से अपना कॉल उठाइए।